Among the countries of the world, India is known as the land of endless charm, deep mysticism and spiritualism. Representing unity in diversity, India symbolizes a place where religion and spirituality are harmoniously blended with materialism. Spiritual and materialistic, heavenly and mundane. It is the last resort for those nomads who travel far and wide in search of peace, solace and heavenly bliss. It gives refuge to all those in search of nirvana, a higher consciousness and freedom from pain and sorrow, agony and sadness that exist in the world. The river Ganges, also called Mother Ganga, originates in the middle of Himalayas. The river holds a sacred place in Hinduism, represented by the fact that almost every major Hindu ritual involves the use of holy water from the Ganges. The river Ganges signifies the cultural strength of India and can rightly be called the lifeline of Indian culture. India is home to many diverse cultures and is famous for its many festivals and religious ceremonies. One such festival is the Kumbh Mela. The largest gathering of human beings for a single religious purpose on earth. It is estimated that more than 70 million pilgrims come during the 4-month period of the festival. According to Indian astrology, when Jupiter enters Aquarius and the Sun goes to Aries, it is considered to be an auspicious time, and this is when the Kumbh Mela is celebrated. The Kumbh Mela goes back to the Vedic age. In Hindu mythology, the gods and demons once fought a great battle for a kumbh, meaning a pitcher, containing the nectar of immortality. Lord Vishnu got hold of the container and spirited it away, but not before 4 drops spilled on the earth in 4 places, namely Nasik, Allahabad, Ujjain and Haridwar. Every 4 years, one of the 4 sites takes its turn hosting the Mela, meaning the fair. There is a belief that the river Ganges acquires certain properties of the nectar during the Kumbh Mela. Every 12th year, it is held at Haridwar, one of the most sacred cities of India, located at the place where the Ganges emerges from the Himalayas. Jo na tujhko na
Haridwar has enormous religious significance and is a key pilgrimage town for the Hindus. In this holy city, Har Ki Pauri is the center of attraction where devotees and pilgrims from all over India and the world come to take a holy dip all hours of the day and night in the sacred river Mother Ganga. ऐसा ना हो आपकी जान पर रही गला पर अगर कोई आपको नुकसान Sadhus come from temples in the midst of major urban centers, or from huts on the edges of small villages, or even from caves in the remote mountains. There are around 5 million sadhus in India belonging to different sects called Akharas. Some of the older sadhus once had careers, raised families, educated their children, and provided for their wives before turning to the contemplative life. Others have always lived a celibate life. For still others, it is just a masquerade. Sadhu is Sanskrit for good man, and sadhus are often referred to as Baba, which is the Hindi word for father or uncle. Sadhus are holy men who have chosen a simple life to honor the Hindu gods and seek spiritual knowledge. In the historical records from the 8th century, Indian philosopher Adi Shankara Acharya established a group of warriors whose task was to protect pilgrims and sadhus from robbers and other enemies. Those special protection forces later became known as Nagasadhus. For the Nagasadhus, the Kumbh Mela is of great importance because they are the first ones to take a holy dip in the Ganges on the auspicious day fixed by the astrologers. This is referred to as the Shahi Snan, which means royal bath. The Nagasadhus plunge into the Ganges like long-lost children returning to the arms of their mother. It denotes the symbolic dedication of the sadhus towards the much revered river. The Nagasadhus of today are naked or wear tiny loincloths and cover themselves in ash to symbolize liberation from the material world. Self-penance, meditation, and difficult worship
are the style of living of these Lord Shiva devotees. आत्मानंद जी महाराज जी कैसे ओंकार रूपम त्रहिमति चपलम यस्य रूपम तुरीयम त्रैगुण्यातीत नीलम कलयति मनसा तेज सिंदूर मूर्ति. Sometimes dressed and oftentimes naked, there exists a number of sadhus who stand out for their peculiar behavior. Like one, for example, who has held one hand raised for years to attain the revered status. Sadhu ka upadesh hota hai samaj ke andar prachar karna dharm ka, aur jahan par dharm ki avelna ki jati hai wahan par jo hai na unhone apna batana padta hai bhai dharm ki kya baat hai, dharm ki aap kyon raksha nahi kar rahe kyon, aur manushya ke bare mein batayenge bhai manushya ko kya karna chahiye, insaan agar aapko bana diya to aapka duty kya hai. ये किसी उद्देश्य से साधना नहीं की जाती है, ये साधना प्राचीन युग की तपस्या है. सतयुग त्रेता द्वापर कलयुग हर युग में ऊर्ध्वाहो तपस्या की हुई है और वही परंपरा की तपस्या को हम लोग निभाते जा रहे हैं. ए भूतनी, ए भूतनिया, अभी तेरी फोटो खिंचवाता यार खोपड़ी रख. साधु कुंभ मेला भरता है जो, तो वेदों का कथन है कि जब गंगा दुनिया के पाप धोती है, और गंगा के पाप कौन धोता है कोई, तो वो ऋषि मुनि जब इसमें स्नान करते हैं तब उसके बाद गंगा पवित्र हो जाती है. उसका पाप जो है ऋषि मुनि के ऊपर वो अपने ऊपर ले लेते हैं, और ऋषि मुनि जो हैं वो पाप पुण्य से रहित हैं. उनकी तपस्या योग में इतना होता है कि वो पाप पुण्य से रहित होते हैं. इसलिए गंगा में स्नान करने का महत्तम, इसीलिए पहला स्नान हमारा नांगा बाबा का इसलिए है कि गंगा मैया शुद्ध हो जाए. क्यों, दुनिया पाप धोती है, हर आदमी पाप धोने की इच्छा से आता है कि भाई हमारी माता यहाँ कल्याण करो, हमारा इस शरीर को आगे जो है सो मुक्ति मिले. साधु वही है जो कर्म करता है और कर्म के द्वारा गृहस्थ को प्रेरित करता है कि अपने धर्म की रक्षा करो. इनके पूरे परमात्मा से कांटेक्ट होता है, इनको हर कदम पे सोच विचार करके बातें लेना होता है. महात्मा तो संत महात्मा होते हैं, ये तो परमार्थ करते हैं, परमार्थ के कारण साधु शरीर धरते हैं. हम जो है देश को जगाते हैं, भगवान का भजन करते हैं, परमात्मा से ही उनको जोड़ते हैं. परमात्मा से जुड़ो का जीवन का जो देश है कि जनता के हित के लिए प्रचार करना है. भूर्ज तरु एव संत कृपाला उपरहित लागे सै विपति विशाला. संत हमेशा परोपकार के लिए बना जाता है. मैं तो छोटे से भक्ति मार्ग में चलता था, छोटे से बचपन से भक्ति मार्ग में चलता था. उम्र जाएगा तो सबसे ज्यादा बढ़ाया के सबको सबसे सबको मैं पास से प्रेम से मिला था, मैं सबसे चढ़ता था. भारतीय संस्कृति में आचार को प्राधान्यता दी है और उस
ऐसी निमित्त से क्या है जिसकी आत्मा जागृत हो जाती है वो सोचता है कि हमारी आत्मा का कल्याण चल रहे और बार बार मनुष्य जन्म मिलता नहीं है, इसीलिए अपना उद्देश्य बदल के नहीं वो गृहस्थाश्रम छोड़ के अपना संन्यास धारण कर लेता है। क्या ओम गणेशाय नमः। नागा सन्यासी विश्व कल्याण के लिए साधु होते हैं, धर्म को प्रचार करते हैं, धर्म को रक्षक करते हैं, भिन्न भिन्न भागों में धर्म को प्रचार करते हैं। ये पृथ्वी है, लोग बागों विज्ञानों ने ऊपर जाके बसा लिया, चंद्रमा पे बस गए लोग बाग हैं, भगत लोग चंद्रमा पे बस गए और वहाँ जाके मकान बना लिए। ओम भूर्भुवस्सहस्य भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न तन्नो गणेशाय प्रचोदयात्। जो मंत्र गणेशा मंत्र ऑल पावर। One peculiar sadhu is Sri Mahant Sivagiri Nagababa. चिलाए ऑस्ट्रेलिया में कर्मा वो हर साल मेरे को 1,50,000 रुपया वो भेजता है। पहले एक जगह नौकरी करता था, आज भगवान की दया से अपना होटल बना के बैठा हुआ है। हर साल फोन करने से मेरे को $800-600 हर साल, अभी भी मेरे को $600 भेजने के लिए बोला है। वो एक इटाली की एक लड़की है, इटालियन मरिया पिया माँ की साइकोलॉजी वर्कशॉप में NGO है कन्याकुमारी में है ना, वो लड़की थोड़ा बहुत देती है। मेरा चेला पशुधिगिरी है नेपाल में, मेरा अंचल चलता है 1972 से चल रहा है, वहाँ से थोड़ा बहुत आ जाता है। इसमें मेरे को यहाँ वहाँ मांगना नहीं पड़ता है, कहीं कहीं किसी को आशीर्वाद दे जाता हूँ, दूसरे साल आए बार मन भर के देते वो लेके चलता हूँ। लेकिन तड़पे उन लोग जिस बिना मछली का पानी तड़पता उन लोग का तड़पे, लेकिन तड़पे तो दया मया उस समय मेरे मन में नहीं आया, अभी भी दया मया नहीं आता मेरे मन में। मैं दया मया छोड़ के मैं सन्यासी बनाऊ सर्वनाशी बनाऊ, दया मया रहता तो मैं इस पर सन्यासी नहीं बनता। जिसके बाद दया मया नहीं होगा वही सन्यासी बनेगा। माँ 9 महीने पेट में रखी है, खून को दूध बना के पिलाई है, टट्टी पीछा भर के इतना बड़ा करी है,
उसको लात मारने के लिए घसाई बने तो ही काम होगा, घसाई नहीं बने नहीं होगा, इसके लिए मैंने घसाई बना दिया। माँ डट रही है, रोती है, तो मैं मैंने से चार दिन पहले भी मम्मा याद कर ली थी, तो मैं दो दिन पहले इटाली में था, दो दिन पहले उड़ गया था इटाली में, दो दिन के बाद में मालूम पड़ा। Most of the sadhus smoke an enormous amount of ganja, the Indian word for cannabis, which is mixed with other intoxicating grasses. Ganja comes from the dried hemp plant and is smoked in a straight stone or clay pipes called chillum. हम लोग जब नया नया साधु बनने बाद में हम लोग भजन करने में कभी औरत के पास जा रहा है, कभी धन के पास जा रहा है, कभी बिल्डिंग में जा रहा है, कभी घर में जा, मन चंचल हो जाता है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, उसमें गांजा नहीं हवा है, भजन करने की दवा है, उसमें गांजा हम लोग को पिलाने से क्या मन एक सुंद हो जाता है। हमारे एक साधना चाहिए, साधना चाहिए, कुछ ना कुछ साधना चाहिए, साधना के बिना कोई काम नहीं करेगा। आत्मा तो शरीर है, शरीर है तो आत्मा है, एक साधना चाहिए। साधना के हमारे कुछ लोग क्या करते हैं, गांजा पिलाने से ज्यादा सुंद हो जाता है। सुनने के बाद क्या, वो भजन गांजा, ऐसा गांजा नहीं हवा है, भजन करने की दवा है। गांजा पिए बाद काम करे तो काम करते रहता है,
भजन गाए तो भजन करते रहता, बोलता तो बोलते रहता, रोता तो रोते रहता, हंसता तो हंसते रहता है, एक नाच में निकलता है। गांजा मांगे भांग, गांजा मांगे घी, भांग मांग रहे रबड़ी, शराब मांगे जूते, मन जाए पी, तो शराब पिए बाद भी उठ नहीं सकता, फिर भी औरत को पकड़ने के लिए कोशिश करता है। जब गांजा पिए बाद नंगी भी औरत जाएगा तो सुंदर करके देखता है, लेकिन ऐसे झुकते रहता है, इतना फर्क है। गांजे की एक साधना के लिए हम लोग गांजा पीते कि अपने मन को जरा कंट्रोल कर लेते, जैसे हम लोग अभी भजन करने टाइम में कभी ओहो मेरा डिलीवर नहीं आया, ओहो मेरा वो नहीं आया, मेरा ये नहीं हुआ, ये मेरी औरत खाना नहीं बनाई, मेरी बहन वो नहीं करी, ये जैसा कल बना, ये हम लोग का गांजा पीने से क्या होता, हमारा मन तो शुद्ध हो जाता है, जो शरीरों में जय रंग है वो रंग को शुद्ध कर देता है, और शुद्ध करे बाद में जरा इसको बांध दे रही इधर कोने में, किसको ये डंडे को है ना, जब वो जो गांजा पीने से शरीर शुद्ध हो जाता उसके बाद कोई नशा नशा नहीं लगता है। ये हमारा दादा का निशान है, चिलमा की छिपा देता था ऐसा, जब तक वो जलता था तो जब तक नहीं पीता था, जब सूख जाता था पीता था, एक दो तीन चार पाँच छः अनेक जगह है वो आगे चिपका देता था, वो गांजा पी के ऐसा रख के जल लेता था, इधर उधर देखता था नहीं है तो मैं जाके ऐसा था फू फू करता था, वो आगे जब चिपका देता था, जैसा चिपका वैसे निशानी पड़ते थे, तो बड़ी चिलम का बड़ी निशानी है, छोटी चिलम का छोटी निशानी है, क्यों ये गिटक जो होता है ना, ये गिटक गर्म हो जाता है, इसमें गिटक आता है, वो गिटक गर्म होता है वो जाके चिपक जाता है, दो साल देर हो जाता है, यहाँ भी है जा बोले वहाँ चिपका देता। 1962 में गांजा चालू करा, जब 12 तोला गांजा था, अभी तो ना खांसी है ना खोटो है, तो ऐसे ही है, जब भी वही हड्डियाँ है, 1962 में भी वही हड्डियाँ है, अभी वही हड्डियाँ है, मुंह में दांत नहीं पेट में हाथ नहीं है ना। These people, if you are all crazy, Baba is smoking and crazy, speak them, blah, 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 blah. Now Kali Yuga, no Satyuga, today this man, the one Nitika, make crorepati asking. One mala make, oh, big man asking. One kara, one mala make, oh, car possible. You money, money, speak, no? Haire paisa, tujhe rakhu kaisa? Haire paisa, tujhe rakhu kaisa? Mai mariya, to masan ghat le jaun kaisa? This story. Vali magnet maya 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 Beginning in the 60s, with a surge of interest in the mystic East, mirroring a growing discontent with the materialistic West, scores of young Westerners have gone to India, trying to find the meaning of life and to search for their guru. Il dit que si je marche à pieds nus en France, ils appellent la police. Yes? Pardon? Il lui dit que je, India, looking mystic. People, oh, a mascar, yeah? Me looking Australia, same. People, oh, a mascar baba, one food, one black cafe, one chillum, yeah? Pas problem, Australia. French, same. People,
Hello, police. One friend, normal shoes, no attention. Europe. No shoes. People looking, yeah, no good man. Inside. Oh, Rascar. Yeah. ये क्या करता है समझे इसकी भाषा ये क्या कह रहा है कि हमारे देश में जो जूता नहीं पहने आता तो पुलिस कैचअप इधर वो आप आता जूता चप्पल नहीं पहनता था उसको नमस्कार करता है इंडिया में नमस्कार माय नेम इज Malcolm McEwen, and I travel with Irish nationality. I come from the Channel Islands originally, and I come to the Cumbermella to finish a journey. I started a journey 5 years ago. Many became disciples of famous international gurus, but others chose the more individualistic path of the sadhu and have committed themselves to the hardships of the ascetic life. After Kumbhamela, I go in Ukraine. I speak English very small. Namaste, Mira Nam Anton. I like India very much. It is a holy place for me, the best country. I first time in India. And it is not last time, and I feel myself here. So my name is Victoria Olenek. I live in Belgium. This is Eugenie Naminani, she lives in Canada. And this is Irina Zayas, she lives also in Belgium. They're my friends. Europe is now at a stage where people have lost faith in the institution of church, in the Catholic Church mainly. It has been going on for years, so now you see a lot of sects forming, or a lot of spiritual organizations which take place and under all kinds of names. If the yogi is real, if it's not about making money and doing big advertising, well, that kind of priest I can trust. Maybe it's a good thing that Europeans can turn towards something like this, towards India, and only to find out, like I found out, and like people I know, that our God is also pretty compatible with their gods. You know, there's parallels between what they have and what we have. The practice of yoga, the exercise, you know, it's something that is very easy to do, doesn't require too much mental a little bit, but physical strain. It's safe, and that's good for everyone. My name is Dirk, I'm coming from Germany, the area around Cologne. This is Midwest in Germany. And I'm here in Kumbhamela because I'm part of a Kriya Yoga Association coming from Canada, but it's giving lectures all around the world. And my approach is to widen and my spirituality and making me more open-hearted, because you in Kumbhamela you have a lot of saints coming from very far distances and also from the Himalayas, and this is a big opportunity, because only happening once in 12 years to meet such enlightened people, and they can give you a lot of advices and help you on your way. So this is not just a touristical stuff here, it is all about widen and open up yourself, and it's a journey. It is more an inner journey than an external journey for all of us. I'm from Russia. My name is Svetlana. I come from Haridwar to Kumbhamela. I like sadhu. I want to be free. My name is Alexander Stepaneta. I'm from Russia, Moscow. I come in India to Kumbhamela, on Kumbhamela, and I come to Baba because I like Baba, I trust Baba, I trust that Baba is the most spiritual souls, the most spiritual existence in this world, and they bear great knowledge and great power. I want to get this power with them, that's why and to be free, I'm going to become sadhu, Baba. To become a sadhu, one must first give up everything, including family
and friends. One may even attend his own funeral before following a guru, being considered legally dead to the country of India. Apart from religious and spiritual teaching, the pupil is often expected to carry out menial chores for the guru. When the student has acquired sufficient experience, the endless travel begins. I am from Japan. Why became sadhu? I want to my Guruji practice knowledge, Jnana Chahiye. So I make Baba Chela. I want happy, just happy and truth. Sadhu is good and happy make happy. No, one sadhu, many people happy. My Guruji giving happy, everybody happy. Everybody eating something. Only goodness, only holy work. Me, I belong to South India, and I came here to take a North Indian tradition, initiation of a sannyasa, because I like Indian tradition, so I choose my life to lead a spiritual life. एक तो माँबाप जन्म के जाएंगे पूरे में संस्कार के लिए साधु बनता है, एक अपने शौक के लिए साधु बनता है, एक अपने मन को धक्का खा के लिए साधु। ये कोई प्रॉब्लम हुआ उनका, कोई संस्कार है या कोई प्रॉब्लम हुआ, उसके बाद में देश से इधर आए, भाई हिंदू धर्म में क्या पावर है, हिंदू धर्म में क्या चीज है। इन लोग का एक पत्थर की मूर्ति है, उसमें बोलता ना चालता, इन लोग का घी भी लगाते, तेल भी लगाते, टीका भी लगाते, सर भी फोड़ लेते, मत्था भी देते, ये है क्या? तो वो विश्वास है। तो हम लोग का प्रैक्टिकल नॉलेज छोटे, उन लोग का प्रैक्टिकल नॉलेज पकड़ रहे हैं। हम हिंदू धर्म को जरा पीछे कर रहे हैं, उन लोग आगे कर रहे हैं। इसके लिए उसके मन में आया हिंदू धर्म में कोई पावर है, इसके लिए हिंदू धर्म में साधु बनने से हमारा ही कुछ कल्याण हो जाएगा। उन्हें 20 साल 22 साल स्कूल गया हुआ है, माँ बाप उसके लिखे पढ़ा हुआ है, वो भी PhD कुछ पढ़ा हुआ है। उसमें मन में आया कि भाई ये कुछ नहीं है, ये मोह माया है, ड्रामाबाजी है। जैसे एक खेल के अंदर एक जोकर रख लीजिए, कैसा खेल होता है, भगवान ने हमको एक बर्तन बना के एक खिलौना डाल के डाल दिया है। इसके लोग लगा देख लिया, भाई इसमें कुछ नहीं है, भजन में जितना शक्ति है ये परिवार में कुछ नहीं है। उन्हें 24 साल 30 साल की उम्र में उन्हें क्या कर दिया कि भाई साधु बनने से कोई हमको प्राप्त हो सकता है। लेकिन सही है गलत है नहीं मालूम, विश्वास पूरा है। विश्वास में धोखाघर है, अटल विश्वास है। विश्वास में हम धोखाघर है, लेकिन उसको अटल विश्वास है। आइए भाई, हो जाएगा, हो गया 4 दिन हो गया तो नहीं हो रहा है, आज होना चाहिए भाई, तुम डांट के बोलो तो चलो वो आज ही कर देगा। अरे भाई आज कर दे, कल कर दे भाई, कल कर दे, आटा दे, वो तो हम लोग का हंसी हंसी में निकाल दे रहे। वो लोग अटल विश्वास रखिए, हम लोग को विश्वास रखिए, वो तो अटल विश्वास है। उनकी एक भावना नेत्र में एक ज्योत है, इनकी भावना वहां लग रही है। जैसा मैं पहले ही बोला ना, चुम्बक जो है ना लगे को पकड़ा, तांबा पीतल सोना चांदी को नहीं पकड़ेगा। उनकी भावना उसमें है, उनके याद को अंगों की जोत लग रही है, इसके अंदर घुसने से हमको कुछ प्राप्त हो रहा है। मैं जो तो मेरे दुनिया 10-10 BP चले बना, मैं चले नहीं बना, ना 2-4-5 चले बनाए, वो मस्त है। अभी मेरे को
खट्टा मीठा लाचार पचार कोई हाथ नहीं लगाएगी है ना। अच्छा उसके बाद में जैसा मैं पहला बोला तुम तुम्हारा पति वैसे रहेंगे वैसे सोएंगे है ना, हाथ भी नहीं लगाएगी नजर भी नहीं मारेगी और जो खट्टा खाएगा तो वहां से उससे पांच हाथ दूर बैठ के काम करेगी। ओके मैं उपाय में बताएगा मेरे भाभी तेरे भाभी में या पूजा में करेगा भी हमारे के रोज में मैं घर बिठा देगा मम्मी को दे मम्मी को। एक लड़का जन्म देता है साधु बन जाता है, एक लड़की जन्म देता है नाक कटाती है। जो साधु की साधना क्या है वो अपना भजन करके जंगल में मंगल बनाता है। जो भी अतिथि आता है जो भी कैसा भी मूर्ति आया है कैसा भी परेशानी हो उसकी भभूति से ऊपर से उसको कल्याण करता है। एक लड़की पैदा होती है सात कुंड में नरक में डाल लेते हैं, क्यों वो दूसरे कुंड में चली जाती है दूसरे जात में चली जाती है वो अपना नाम कर जाता है उसमें नाल गुण हो जा रहा। पाँच साल हम भजन कर बात रही है इधर है इधर है इधर आइए नहीं देते भजन इधर आ कोई बात है ना। मैं कपिल मुनि महाराज के बाद नहीं रहना ऐसा नहीं करा कर ऐसा नहीं करा तू शांति से बैठ दे तू सब नहीं कर यहाँ काम करने दे। अच्छा है ना भूख आए तो रोटी चाहिए रोटी चाहिए तो नौकरी चाहिए नौकरी चाहिए तो छोकरी चाहिए। जब भूख ही नहीं है तो रोटी नौकरी नहीं है नौकरी नहीं तो रोटी नहीं है रोटी नहीं तो छोकरी नहीं है फर्क इतना ही है ना। तो साधु बनने में ये क्या है एक पावर होता है एक शक्ति देता है तो हम लोग अपने काम देव को हम क्षेत्र नहीं कर सकते इसके लिए हम लोग को इंद्रिय तोड़ दिया जाता है। उसके बाद सेक्स नहीं कर सकते उसके बाद हम चाबी बना के उसको लंबर बना ले चाहे जितना चाहे उतना घुमा लो। अब इसमें नशा है तो घूम नहीं सकता ये नशा टूट जाने से लंबर हो गया जावल वहाँ घूमती है ना वो जो हमारे नशा तोड़ दिया जाता। उसके बाद राजपट में भी लड़के हमारे तेल भी लगा के मस्त माला मसाज भी कर देगी तो हमारा ऐसे कैसे होगा ऐसा नहीं होगा। कोई औरत तुमको जरा भी हाथ लगाए तो बराबर खंभा बन जाता है जमा वो नहीं क्यों मन को मारे। जब इंद्र को मारे बाद तो मन को मारना ही पड़ेगा। जब प्यास नहीं है तो कुएं के पास जाने का जरूरत ही नहीं है। जब भूख ही नहीं है तो रोटी खाने का स्वाद ही नहीं आया। जब निद्रा ही नहीं है तो बिस्तर मकबल का डालो या तो जमीन पर बिठाओ ठंडी नहीं है तो कपड़े का कोई शौक नहीं है। इसके लिए साधु लोगों को जब हम लोग नागा बाबा बनने टाइम हम गुरु महाराज को दक्षिणा देना चाहिए। दक्षिणा में हमारे पास पैसा नहीं है बैंक बैलेंस नहीं है क्रेडिट कार्ड नहीं है एटीएम कार्ड नहीं है कोई बिजनेस नहीं है कोई इनकम नहीं है तो हम लोग गुरु महाराज को दक्षिणा देना चाहिए। तो हम लोग एक तपस्या करके हम लोग एक शब्द खर्चा करते कि मैं 12 साल दंगा रहता हूँ 12 साल भवंती लगाता हूँ 12 साल उड़ता बहाना रहता हूँ 12 साल खड़े शरीर रहता हूँ 12 साल फरारी रहता हूँ 12 साल मोहनी करता हूँ कोई ना कोई हम लोग गुरु महाराज को दक्षिणा में छोड़ देते। तो हम लोग उसको डर के मारे हम 12 साल जिस कर्म में हमको प्रॉमिस करे उस कर्म से चलने से हमको कुछ फल मिलता है। इवन इन मॉडर्न इंडियन सोसाइटी द हिंदू होली मैन होल्ड्स अ स्पेशल प्लेस। द साधु इज हाईली रिगार्डेड for sacrificing everything for spiritual purposes, particularly in villages and small towns which are more closely tied to tradition. Sadhus occupy a unique and important place, bestowing religious instructions and blessing people. Those some ascetic sects possess property and therefore have the ability to generate revenue to sustain their members. Most sadhus rely on donations from lay people. Poverty and hunger are ever-present realities for many sadhus. The existence of child sadhus usually surprises and raises concern among people. Although there are many different reasons why children are among the ascetics and celibate adult sadhus, officially it is not legal for a sadhu to take in a person below the age of 18, which is the legal age in India.
some childless parents seek blessings from sadhus in the hope of having a child. Such is the reverent vision of many people towards sadhus. There are some parents who have lost a child who may give a remaining child to a sadhu in the hope of keeping the child alive or having more children or greater wealth. The largest sect of sadhus, Juna Akara, runs various schools and takes care of poor children. They say that Diksha, initiation to become a sadhu, is given only to those who work towards it and only after they reach the age of maturity. Some sadhus say that they adopt orphan children found alone on railway platforms as their duty to society. आसन लगा के बैठ जाए बबूतिया साधु है ना वो चिंगा के आ गई ऐसे बैठ ले जैसे मर्जी साधु महापुरुष होता है सबको चरणों में सिर झुकाते हैं सब देवताओं उनको पूजा करते हैं तब देवताओं का पूजा करते हैं सब अब उन्हीं में आते हैं शरण पाते हैं गंगा मैया की तीर दशहरा वाली माँ का तीर नहीं दिखाते हैं उसका पत्थर के जकल दिया आँखी उसका लहर पानी नहीं पत्थर के नहीं बहा पाया पास ही बाकी सिखाने की तो कोशिश हम करते हैं अभी सीख नहीं पाते हम लोग मारते पीटते नहीं है बच्चे को ये चक्कर है अब इसको साधना करना चाहिए साधना सिखाते हैं साधना करो तो खेल कूद में ही ऐसा साधु गदक के लिए और नक्शा के लिए हम तो नहीं हो पाएंगे इनके दोस्त साधु जो साधना करते हैं उसे साधु कहते हैं जो जो साधु साधना करते हैं उसे साधु कहते हैं आप हमसे क्या ज्ञान लिए क्या ज्ञान तुमने हमसे सीखा बालक है मारते बालक को जब मास्टर जो है ना जब भी वो होता है ऐसा हम लोग तो प्रेम करते हैं कि चलो साले की जैसे हो रहा है ऐसे होने तो ऐसी कोई बात नहीं जो साधु होते हैं हमें साधु होते हैं घंटा होते हैं महादेव का हमें है? साधु परम पिता परमेश्वर इस धरती पे भेजता है संत को तो वो संत जो है साधना करता है जगत की कल्याण के लिए उसे साधु कहते हैं जो जगत के लिए कल्याण करता है साधु उसको कहते हैं तो ऐसे की ऐसे ही रहेगा गुरु से कभी तूने सीखा गुरु ने इतना समझाया तुझे ज्ञान दिया किसी ज्ञान की आधंत किया तूने जगत के लिए साधना करते हैं वो साधु करते हैं वो साधु होते चलो हंसो मत भजन कीजिए हम घर से आए अपने से हम कह के आए हम साधु बनेंगे नहीं हमें अपने बाप की याद आती नहीं अपने अपने माँ बाप की किसी की याद नहीं आती घर से और हम साधु अब बनेंगे जब हम साधु के हमने कपड़े पहन लिए तो हम साधु अब बनेंगे हमारा कोई नहीं है हम घर से हमको मार के निकाल दिया ट्रेन के पटरी में फेंक दिया था हमको तो पुलिस ने पकड़े थे पुलिस ने माता पिता सब मर गए जो जो बोल रहा है चेला सही बोल रहा है झाड़ू लगाते थे तो झाड़ू लगाते लगाते इन हमको पाए नहीं तो चढ़ में
तब यहाँ पर लिया है, तो हम यहाँ पर गंगा जी में नहाते। सही जवाब दे भाई, तुम्हारा कहाँ से फेंका, किसने फेंका, पैदा कैसे हुआ? हमने कुछ नहीं जानते। फालतू झाड़ू लगाते हुए तो झूठ बोल रहा है साला। क्या इसके बाप ने फेंक दिया था, मैंने उसको पाला था, ऐसा है। तो बच्चा है ना, ज्ञान नहीं दे रहा है ना, इसको समझ में आ रहा है। इसका बाप जो बन गया मुसलमान, और ये है ठाकुर, वो भी हिंदू था। अब इसको क्या किया, उसकी माँ ने फेंक दिया, हमने पाले लिया। तो ऐसे ही किच्चे साधु हो जाता। अब हमसे पूछो कि हम साधु क्यों हुए? गोट के राजू है, गोट का नाती जिला है, गोट गुड भाई है, गोट क्या अभी ध्यान लगाना चाहिए। उस हिसाब से बजा में चलो, रहनी बहनी सहनी तीन काम यहाँ सीखने को मिलता है। और झाड़ू बर्तन और गाड़ी, तीन चीज अपने पास है। ये पहले झाड़ू मिलेगा, उसके बाद बर्तन पानी मिलेगा, उसके बाद गाली या मार मिलेगा, ये तीन चीज हमारे पास ही है। रहनी बहनी सहनी योगी सरकार लहरी लहर कर सुबह ने से शाम कर कोई कोई करोड़पति गांड में धोखा थूको। हाँ क्या ये पानी कौन पिलाएगा? बाबा स्पीक, राम राम एवरी बॉडी स्पीक, दिस बाबा वन मदर वन बेबी कमिंग वन डे थ्री डेज आफ्टर डाइट थ्री बेबी फिनिश आफ्टर वन होली मैन गोइंग स्पीक बाय ऑल न्यू बेबी कमिंग एंड डोनेशन गिफ्ट एंड बेबी पॉसिबल यू under this mother father different delivery gift. After one baby coming, I'm going to Baba one donation gift this Baba, baby. After now one, two children. Before three children finish. One dad is the donation gift and now two children, two boys. Suji, Kai, उसके पीछे लगे बाबा जी, सब उसके पीछे लगे हुए, क्यों उसके बाद माया है, हमारा माया नहीं। मेरा नाम केदार प्री है, मैं पाली जिला में राजस्थान में रहता हूँ। मेरे गुरु जी किशनपुर जी महाराज है, मैं कोटा का हूँ। वैसे तो मेरी जन्मभूमि कोटा की है, और मैं उसमें मेरे गुरु जी को भेंट करा हुआ, छोटा सा 5 साल का आया हुआ। कोई ने पता नहीं ऐसा कि क्या है, अब भगवान की मर्जी थी तो मैंने भक्त बनने का कोई ऐसा मेरे कर्म में लिखा हुआ था, तो मैंने आज ऐसा कर्म मिला है मुझे जो। और मेरे गुरुजी मेरे लिए बहुत चाहते थे, और बहुत उन्होंने मेरे को 5 साल का लेके आए थे मेरे को, और
मेरे माता पिताजी ने मुझे अब पता नहीं भगवान की क्या कृपा जैसी जो माता पिता ने दे दिया मुझे कोई पता नहीं। अब माता पिता खूब ही कहता है बेटा आ मिलने पर, मैं कह देता हूँ आपको मिलना हो तो आ जाना नहीं तो वह अब अच्छा लगता है। अब क्या है मुझे अब कुछ है तो नहीं, साधु बने बाद में क्या है। बिल्कुल बच्चे की तरह पाला है ऐसे, जैसे कि वो बंदर रखता है बच्चे की चिपका के ऐसे। पढ़ना तो है क्यों, मेरे गुरु जी थे वो पढ़े लिखे थे, तो कोई भी काम विदेश जाना बाहर जाना कंट्री भी जाना तो वो पढ़े लिखे थे जब जा सकते थे। और अपन ही ऐसे पढ़े लिखे होंगे तो अपन भी जा सकते हैं। महाराज तो महाराज बोलते है मेरे को, और बच्चे को मार भी देते पर मेरे को नहीं पाते। माता पिता ने स्वयं स्वेच्छा से भेंट किया, मेरे परिवार में है मेरे मामा मामी सब है, तो वो सब कहते कि आ जाओ अपने मम्मी जी के पास आ जाओ मेरे में। तो ये आगे जाकर के आज भविष्य में तरक्की करेगा, भविष्य में इस संत से बहुत बढ़िया, तो ये सब कोई पोस्ट ही नहीं है। अब मेरे को यहाँ पे कहाँ का दुख है, मेरे सब बैठे सब खाने पीने का सब है, तो और क्या का दुख है। जल्दी बताना ना, नाम तो बता दे। अच्छा बता दे क्या नाम है बता। नहीं पूरा नाम बता। महंत नागा बाबा मणि मैत्री बोल जोर से बोलो। महंत नागा बाबा मणि मैत्री माँ देख के बोलना ना। एक साल डेढ़ साल का बच्चा हमको रास्ते में मिला था इसका प्लेटफॉर्म पे, तो वहाँ जाके पुलिस वाले बोले बाबा जी इनको लेके चले जाइए, किसका है नहीं मालूम है, क्यों परेशान हो जा रहे हैं, आपको चाहिए तो लेके जाइए। हमको बोला हम लेके आ गए, हम लोग आप पाल लिया, हमारा नांदी जिला पाला है। तो मेरी गाड़ी में कलकत्ता में काठमांडू में मनीमहल में अमरनाथ में हर टाइम ये हमको लोगों को मिलते रहता है। नागालों का स्कूल नहीं होता है, जरा माइंड जरा कमजोर है, अब बोली साफ नहीं है, चाय पी इतना नहीं है। नहीं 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 इतना पिएगा जे, इतना लेगा जी, आधा किलो लेगा रे, तो चार पाँच घूम लेगा छह पाँच तीन घूम देखते कम घूम जाता है चलाता है। ये चाहिए
There are as many kinds of sadhus as there are spiritual practices. Some extremists eat dead human flesh, keeping company with ghosts in their holy path. स्वच्छ होकर अपने मुख्य प्रभाव में सूर्य में चला जाता है, यही मुक्ति है. Some live a solitary and peaceful life in the mountains for years, eating only a few bananas each day. Some just smoke lots of cannabis and look for God in the smoke. Even cases of fraud, abduction, murder and rape have been associated with some of these godmen. There are some who fake holy status to gain respect, but they are soon found out by any real Baba. Everything has a place in India, and there are thought to be infinite paths to God. The God is everywhere. It is in you, in me also. So we believe that, we practice that, we prove that, that is the Tantra. So I love all the people, all religious, all nations. So I like to bless the all people. I bless the all people. I bless the all world for the peace, for happiness, for ananda. That is the bliss. It is enough. अरे बीच में चढ़ा लेना बीच में. बड़ी 13 और 14 सौ भी बताऊं, बड़ी 13 और 14 के बीच श्री राजे बोधनाथ महाराज गादी विराजे, भोदूनाथ भावनाथ ने भोदू भांग के मठ बांधे, सवा शेर लंगर जिन्होंने चलाए, दुर्गानाथ ने निपाण की छाप पाई, संध्यानाथ ने इंझार पूजा लगाई, कुमस्त्रनाथ मौनी दिगंबर कहाए, झीलम टोप बख्तर जिन्होंने आडंबर चढ़ाए, राम दत्त ने सत की रीत बांधी, दो ब्रह्मनाथियों की एक गादी, गेलानाथ मढ़ी है जिनका बधीता, अनुभानंद बैरागी से जंग जीता, माननाथ गुदड़ भय जोग जानी, बारिंद्रनाथ की मढ़ी है चौकस बखानी, रतन नाथ रतन से जोत लाए, सागर नाथ शंकर नाथ नक्खी मढ़ी आप बांधी, गए राव राणा दिए दान हाथी, जति गरीब नाथी गेला चार माही, जिन्होंने जति और जोत की शाखा चलाई, चंदन नाथ बोदला श्यामगिर सवाई, घोड़ा को छोड़ मिया की मस्जिद दौड़ाई, दौड़ता बाद शहर की कब्र उड़ा.